एक पुराने आम के पेड़ पर एक तोता अपने परिवार के साथ रहता था। वहां से जंगल का दृश्य बहुत सुंदर दिखता था, लेकिन वहां शिकारी पक्षियों का खतरा भी हमेशा बना रहता था। कुछ ही दिनों में तोते ने कई अंडे दिए और कुछ समय बाद उनमें से 4 नन्हे नन्हे चूजे निकले। तोता अपने बच्चों से बहुत प्यार करता था। एक दिन वह उनके लिए पके फल लाने उड़ जाता है, लेकिन जैसे ही वो उड़ता है, अचानक एक तेज हवा चलती है और उसमें से एक छोटा चूजा घोंसले से नीचे गिर जाता है। जब तोता लौट कर आता है तो देखता है कि एक बच्चा कम है। बाकी चूजे घबराकर मां को सब कुछ बताते हैं। तोता परेशान हो जाता है और पूरे जंगल में अपने बच्चे को ढूंढता है, लेकिन उसका कोई पता नहीं चलता। थककर और दुखी होकर तोता एक टहनी पर बैठकर रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।